हेलो। हेलो। हाय। हाय। आई एम सॉरी, मैंने आपको रैंडमली कॉल कर लिया या फिर मेरी उंगलियों ने आपसे कुछ जादू करके कनेक्शन कर दिया है। क्या बात है? एक्चुअली ना, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मुझे क्या हो गया? खांसी हो रही है। वन ओह, सेकेंड। हाँ। ये आपकी खांसी है? या एक्चुअली ना, मुझे जुकाम भी है। मेरी वन सेकेंड। थैंक गॉड, नाउ फीलिंग बेटर। मुझे ना मैडम कुछ काम आ गया है, आप जाके